गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्कार सभी लोगों को। आज मैं जा रही हूँ नाइटिंगेल पार्क। वो मेरा बर्थडे है ना, तो हम लोग सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे हैं। सेलिब्रेट तो नहीं, वो घूमने के लिए जा रहे हैं। आप लोग को भी दिखाऊंगी, मैं और मेरी बहन लोग। आप लोग भी देख लीजिए। आज मेरी बहन ने ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है।
चुके हैं। आप लोग भी देख लीजिए नाइटिंगेल पार्क कितना ब्यूटीफुल है। वो आज वेदर भी अच्छा है। अब हम भी बैठने वाले हैं, तो हम जगह बना रहे थे और बैठ भी गए। आज हमने क्या क्या खाने के लिए था दिखा रही हूँ। बहन लोग को रेडी कर रहा था वो जानवर का सामान।
कुछ भी नहीं था, वो पेपर से वो चम्मच बना लिया।
करने के लिए। और मेरे